बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं। अभी मैं आपको दिखा रही थी अपने फ्रिज की हालत। मेरे फ्रिज की ज़रा हालत चेक करें, क्योंकि आपको पता है कि कुछ दिन ना फ्रिज को देखो ना तो बच्चे जो है ना इस तरह की हालत कर देते हैं कि जो भी चीज़ होती है इसके अंदर घुसाते जाते हैं, फ्रिज के अंदर रखते जाते हैं। तो मुझे टाइम नहीं मिल रहा था, तो आज मैंने सोचा कि इसकी क्लीनिंग कर लेती हूँ। फ्री थी आज मैंने, तो मैंने कहा जी आप आज उनके साथ शेयर करती हूँ। मेरा ये फ्रिज जो है ना वो 20 साल पुराना है, और मैं इसको किस तरह अभी तक जो है ना वो मेंटेन करके रखती हूँ, किस तरह सेट करके रखती हूँ। ये मैंने इसके ऊपर शीट्स बिछाई हुई हैं, तो ये शीट जो है ना मुझे पसंद नहीं है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्लिपरी हैं। कोई भी चीज़ खींचो तो साथ ही आ जाती है, रखने लगो तो आगे को चली जाती है, फोल्ड हो जाती है। तो आज मैंने जो है ना आप लोगों के साथ बड़ी ही ज़बरदस्त सी फ्रिज ऑर्गेनाइजिंग जो है ना वो मैंने शेयर करनी है, और टिप्स है ऐसी टिप्स है आपके साथ शेयर करनी है कि यकीन करें अगर आपने भी ये कर ली तो आपका फ्रिज जो है ना 20 साल पुराना फ्रिज भी आपका लगेगा कि अभी अभी आप मार्केट से ख़रीद के लाए हो। अगर आपको इस तरह की ये वाली टिप्स चाहिए तो आप वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, और आप मुझे इंशाल्लाह ताला मैसेज करके ज़रूर बताएंगे कि आप वाकई आपने जो है ना ये ट्रिक बताई थी ना वो काम कर गई। सबसे पहले तो सारी चीज़ें हमने निकाल ली फ्रिज के अंदर से, क्योंकि बहुत ढेर सारा गंद जमा हुआ था, और मेरे जो चूल्हा काला है उसकी वजह से ये जो मैट है ना ये भी बिल्कुल ब्लैक हो जाते हैं, क्योंकि बच्चे जो है ना किसी भी चीज़ में रखते हैं। मैं तो स्पेशल जब रखती हूँ ना तो मैंने एक ही जगह रखी हुई है दूध वाली देगची रखने की, लेकिन जब बच्चे रखते हैं तो वो इधर उधर कर देते हैं। तो इसको जो है ना वो करने के लिए सबसे पहले तो मैंने क्या करना है कि जो मैंने मीठा सोडा लेना है और उसके अंदर डालना है थोड़ा सा सिरका, और मैंने जो है ना इसके फ्रिज के अंदर जो है ना वो आज मैंने ब्रश के साथ जो है ना वो अच्छी तरह से मैंने इसकी क्लीनिंग करनी है। इससे क्या होगा कि एक तो जो ना जो दाग ज़्यादा डीप हो जाते हैं ना वो दाग वो आराम से निकल जाते हैं। उसके बाद ज़ाहिर है फिर स्पंज वगैरह से सोप लगा के तो उसी से करूँगी, लेकिन पहले मैंने जो है ना ये ब्रश लिया और इसके साथ मैंने जो है ना अच्छी तरह से हर कोने को जो है ना साफ़ किया, क्योंकि इससे क्या है कि ये जो लाइन्स के अंदर गंद जमा हो जाता है ना वो आपका स्पंज के साथ साफ़ नहीं होता है। उसके लिए आपको ब्रश ही काम करना पड़ता है। यहाँ पे ये देखिए ये जो लाइट वाला है इसके अंदर भी ब्रश मारेंगे। ये जो है हमारा क्या कहते हैं इसको यार, इसको ये इसमें भी ब्रश मारा तो साफ़ सफाई होगी है। अच्छी तरह से जो है ना पहले वो वाला लिक्विड जो है ना आपने लगा देना है मीठे सोडे का और सिरके का। उसके बाद आपने जिस स्पंज लेना और उसके साथ आपने जो है ना अपने पूरे फ्रिज को जो है ना वो क्लीन कर लेना अच्छी तरह से, हर कोने पे जो है ना इसको रगड़ रगड़ के ज़रा साफ़ करें। हालांकि जब आप लगा देते हो ना पहले मीठा सोडा सिरका तो आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती, आइस ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती, ठीक कह रही मैं। और जी जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आगे जाकर फिर आपको ध्यान नहीं रहना लाइक करने का, तो पहले ही लाइक कर दीजिएगा। उसके साथ जी ये देखिए ये दरवाज़े का जो है ये कितना गंदा है, यहाँ पर भी जो है ना मैंने ब्रश के साथ अच्छी तरह से पहले किया, और उसके बाद जो है ना मैंने अब स्पंज मारा है। लेकिन पहले मैंने जो है ना ब्रश के साथ ही क्लीन कर रही थी, ब्रश से बहुत अच्छी क्लीनिंग हुई है। इवन कि जो रबड़ वगैरह है ना फ्रिज की, उसकी भी क्लीनिंग बहुत ही कमाल की हुई है। मतलब कि रबड़ के अंदर जो गंद होता है ना वो नहीं निकलता, हम लोग स्पंज मारें या कपड़ा मारें तो इस तरह गंद नहीं निकलता है जिस तरह के इस ब्रश ने कमाल कर दिया। ब्रश को लेके इसके ऊपर सोप लगा के अच्छी तरह से ये जो आपके साइड पे रबड़स होती है ना इसके अंदर आपने जो है ना मारना। जब आप इसके अंदर मारोगे ना तो आपके जो रबड़ के अंदर गंद होता है ना, जो भी जम्स होते हैं, जो भी गंदगी होती है वो सारी की सारी निकल जाती है, और फिर आपका फ्रिज जो है ना बिल्कुल न्यू जो है ना बन जाता है। रबड़ भी आपकी जो है ना वो चिपक नहीं हो रही होती, या कोई ना कोई चीज़ ऐसी मिट्टी या कोई बच्चे फेंक देते हैं ना तो उसकी वजह से जो है ना वो ख़राब हो जाती है। तो जब आप इसको अच्छी तरह से ब्रश के साथ क्लीनिंग करेंगे ना तो आप दुआएँ देंगे, मुझे यकीन करें कि इतना ज़बरदस्त जो है ना इसने क्लीन कर दिया रबड़ वगैरह को, हर चीज़ को। मुझे ऐसे लग रहा था कि इतनी ज़बरदस्त क्लीनिंग हो गई थी कि मैं फ्रिज जो है ना वो नया लेकर। अभी चेक करें मेरा फ्रिज माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह बुरी नज़र से बचाए कि मेरा फ्रिज जो है ना वो 20 साल पुराना है, और बहुत ही कमाल का हाइट का ये फ्रिज है, बहुत ही ज़बरदस्त है माशाल्लाह माशाल्लाह। मतलब कि अभी तक वही जो शिफ्टिंग में जो फेंक फूंक देते हैं ना कि जिसके डंट वंट आगे लगे हुए हैं, अदरवाइज़ जो है ना इसका कोई भी जो है ना वो काम अभी तक नहीं ऐसा कि ख़राब हुआ। बस इसकी जो जाली है ना अंदर जो लगी हुई है उनको ज़ंग लग गया है। तो उसके लिए मैंने क्या किया है कि जो मैंने आज ये नया एक जुगाड़ कर रही हूँ, फर्स्ट टाइम मैं भी कर रही हूँ, ये नहीं कि मैं पहले किया है, क्योंकि मैंने बड़ी सारी शीट्स इस्तेमाल की हैं तो वो हमेशा ये होता था कि स्लिपरी हो जाती थी और मज़ा नहीं आ रहा था। तो मैंने ये वाली जो शीट है ना, ये जो आप बुक्स पे चढ़ती हैं मोटी वाली शीट, या समझिए लेंटर वगैरह पे जो डालते हैं, ये वाली मैं लेके आई थी। एक गज़ मैं लेके आई थी, और इसके साथ मेरे जो ना फ्रिज का पूरा कवर हो गया था। आपने इसको अच्छी तरह से लगा के ना तो साइडों पे जो ना पहले इसको टेप लगा लेंगे अंदर की तरफ करके ना फोल्ड करके, और फिर ये जो आगे लगा हुआ है ना इसका ये क्या कहते हैं इसको जी, ये वाला जो लगा हुआ है
इसको यार मुझे नाम नहीं आ रहा, इसको क्या कहते हैं, इसको निकाल लेना। आप इस तरह भी अंदर फिक्स कर सकते हैं प्लास्टिक, लेकिन इस तरह जो ना मुझे सही तरह से फिक्स नहीं, मज़ा नहीं आ रहा था कि ये भी स्लिप हो जाना था। मैंने इसको उतार के फिर इसके जो है ना अच्छी तरह से मैंने सारे लगा के प्लास्टिक और साइडों पे टेप के साथ इसको जो है फिक्स कर दिया। उसके बाद जो है ना मैंने इसको लगाया, और इसको लगाना इतना मुश्किल हो गया क्योंकि उतार तो लिया इजीली। फर्स्ट टाइम जब वो बंदा काम कर रहा था ना तो फिर समझ नहीं आती, लेकिन फिर मैं लगाना इतना मुश्किल लग रहा था मुझे कि अब मैं कैसे लगाऊँ। लेकिन खैर करते फिर समझ में आ ही गई बात कि इसको कैसे लगाना है। इसको फिर जो है ना वो पीछे से ला के थोड़ा सा कोना जो है ना इसके अंदर डाल के ना इसका पेपर का, और फिर इसको जो है ना साथ साथ आराम आराम के साथ जब आप करेंगे ना तो फिर ही ये बंद होगा। अदरवाइज़ आप इस तरह करें, जो मर्ज़ी कर लें, ये इस तरह नहीं होगा। तो मैं कोशिश कर रही थी कि ऐसे ही हो जाए, लेकिन मुझे था कि ये टूट ना जाए, लेकिन फ्लेक्सिबल होता है, टूटा नहीं। और इस तरह जब मैंने किया ना तो इतना ज़बरदस्त ये काम हो गया ना कि इसकी वजह से जो है ना मेरा फ्रिज जो है ना इसकी 4 चाँद ही लग गए मेरे फ्रिज को, यकीन करें। अभी आप मेरे फ्रिज की फुल लुक देखेंगे ना तो आप हैरान रह जाएंगे कि ये वही गंदा सा फ्रिज है, और अब इसकी हालत देखें कि कैसे ब्रांड न्यू लग रहा है। और इसको करते कभी मैं इस साइड से कर रही थी, कभी इस साइड से कर रही थी, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। फिर मैंने जो है टेप लगाई दूसरी साइडों पे सारे लगा के, फिर मैंने इसको जो है ना वो फिक्स किया। इससे ये होगा कि फिर बड़ा ज़बरदस्त सा फिक्स होगा। टेप भी जो है ना वो आपने सही वाली लेनी है कि जो अच्छी तरह से ग्रिप करती है। ये जो टेप है ना वो पेंडिंग पे जो लगती है, ये अच्छी टेप थी, ये बड़ी अच्छी जो है ना इसने ग्रिप कर ली थी, उतर नहीं रही थी। तो इसी तरह की जो है ना वो आप भी टेप लगाइएगा कोई भी जो लगानी है। और मैंने पेपर जो है ना अच्छी तरह अंदर काफ़ी फ़ोल्ड किया, ये नहीं कि छोटा-छोटा से ही छोड़ा था। मैंने ज़्यादा से ज़्यादा जो पेपर जो है ना उसको फ़ोल्ड किया था, और उसके बाद ऐसे ये देखिए इस तरीके से जो है ना ये चढ़नी थी। आराम-आराम से आपने इसको जो है ना थोड़ा-सा आगे से मुँह खोलते जाना इसका, और इसको आगे करते जाना, फिर आराम से जो है ना वो ये चढ़ जाएगा। लेकिन थोड़ी-सी पहले मेहनत है, मुझे तो पता नहीं था कि इसको कैसे चढ़ाते हैं। चलिए आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो आपको इससे आइडिया हो जाएगा कि इसको जो है ना दोबारा चढ़ाना भी उसी तरह से, उतर बड़ी आराम से जाता है। अब ये देखिए जगह-जगह से इसको ना ज़ंग लगा हुआ है। मेरी जो ये जालियाँ जो है ना अब ये ख़राब होना शुरू हो गई हैं, क्योंकि पानी आपको पता है कि लगता है, ज़ंग लग जाता है। अब मैंने ये प्लास्टिक चढ़ा दिया तो इससे क्या होगा कि नीचे पानी भी नहीं जाएगा, कोई चीज़ नहीं गिरेगी, और दूसरी बात ये कि ट्रांसपेरेंट है। इसका ये फ़ायदा होता है कि आपके फ्रिज के अंदर जो है ना वो रोशनी जो है ना वो फुल फ्रिज के अंदर जो है ना वो होती है, लाइट आपको नज़र आती है। ये नहीं होता कि आपके जो है ना एक कोने में लाइट पड़ रही है और एक में नहीं पड़ रही। ट्रांसपेरेंट है, ज़ाहिर है आपको अंदर तक नज़र आता है कि आपके फ्रिज के अंदर क्या पड़ा हुआ है। वरना अक्सर क्या होता है कि फ्रिज के अंदर कोनों में जो चीज़ें पड़ी होती हैं वो वहीं पड़ी रह जाती हैं। अब मैंने जो ये जो साइड के ना इनके ऊपर मैंने प्लास्टिक चढ़ा दिया, प्लास्टिक चढ़ा के टेप लगा दिया, और इधर भी लगा दिया। अब देखिए चेक करें माशाल्लाह कितना खूबसूरत लग रहा है ना। और भी यहाँ भी ये मैंने एक छोटा सा रखा हुआ है, इसके ऊपर मैं दूध वाली देगची रखती हूँ कि जो है ना ब्लैक ना करे। वरना क्या होता है कि इसको, अब देखिए ये स्लिप नहीं हो रही, जितना भी मैं कर रही हूँ नहीं स्लिप नहीं हो रही। वरना वो जो पहले वाली शीट्स है ना वो बहुत स्लिपरी होती है कि वो स्लिप हो जाती है, ये स्लिप नहीं हो रही है। और इसको मैंने इतनी अच्छी तरह से मिक्स कर दिया ना, और आराम से कपड़ा मारेंगे ना आप ऊपर से, और आपकी जो है ना वो दोबारा से नीट एंड क्लीन हो जाएगा, गंदा नहीं लगेगा आपका फ्रिज। अब देखिए लाइट जो है ना वो पूरी जो है ना वो ऊपर से नीचे तक आपको जिन्हें नज़र आ रहा है कि अच्छा भी नीचे वाले खाने में क्या पड़ा हुआ है और ऊपर वाले खाने में क्या पड़ा हुआ है, ये आपको एक फ़ायदा हो जाता है। दूसरा जो सब्ज़ियाँ हैं ना वो मैं इस तरह टोकरियों में डाल के रख देती हूँ कि इससे क्या होता है कि पानी जमा नहीं होता, पानी नीचे गिर जाता है और सब्ज़ी आपकी ख़राब नहीं होती है। और इधर मैंने क्या किया कि जो ना छोटी-छोटी जो ट्यूब्स वग़ैरह थी ना, जो उसको मैंने एक बोतल लिया, उसको मैंने कट किया, कट करके ना हाफ़ कर लिया, हाफ़ करके तो उसके अंदर मैंने जितनी भी ट्यूब्स वग़ैरह थी ना सारी मैंने इसके अंदर डाल दी, कि एक ही जगह पे आपको जो है ना वो चीज़ मिल जाती है, ढूँढनी नहीं पड़ती है। इसके अंदर मैंने एक साइड पे करके रख दिया। बस ये छोटे-छोटे से होते हैं, आइडियाज़ होते हैं, छोटे-छोटे से क्या कहते हैं टिप्स एंड ट्रिक्स होती हैं कि जिनको फ़ॉलो करके ना तो काफ़ी आसानी हो जाती है। ये मेरे पास डब्बा पड़ा हुआ था ताले वाला, इसके ऊपर मैं कवर नहीं चढ़ा सकी क्योंकि मेरे पास कवर नहीं था, कुछ भी ऐसा नहीं था जो मैं चढ़ाती। फिर अब मैंने इसको इसी तरह टेप वगैरह लगा के ना, तो इसको मैंने इसके अंदर जिसके अंदर देखिए सारी मेरी जितनी भी वो थी ना छोटी-छोटी सी शीशियाँ थी, केवल आप उसकी क्या कहते हैं ग्लिसरीन वगैरह की या कुछ सिरप वगैरह था, वो मैंने इसके अंदर रख दिया। अब ये पता है कि हाँ जी भी इसी के अंदर चीज़ें पड़नी है और इसी में से उठानी है और रखनी है, वरना बच्चे इधर से इधर, उधर से काट देते हैं। ज़बरदस्त माशाल्लाह फ्रिज आ गया, ऐसे लग रहा है कि मैं अभी अभी दुकान से परचेज़ करके लाई हूँ। यकीन करिए मेरा दिल बाग-बाग होगा। तो जब मैं इसको बंद करके खोल रही थी ना, तो जब बंद कर रही थी वो वाली फीलिंग आ रही थी कि जब हम नया फ्रिज लेके आते हैं ना, तो एक अजीब-सी होती है ना डोर बंद करने की जो आवाज़ होती है, उस तरह की साउंड आ रही थी। तो दुआ में याद रखिएगा, इंशाल्लाह मिलेंगे कल नई वीडियो में। बाय बाय।